हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ संदीप फ्रॉम टेक्निकल इशू सॉल्यूशंस। आज एक लैपटॉप है डेल का वॉस्त्रो, मॉडल नंबर है अपना P75F110। ये SSD अपग्रेड के लिए है, तो इसमें SSD अपग्रेड करेंगे। तो इससे पहले ही मैंने इसका ये बॉटम जो है खोला हुआ है, ये हटा देता हूँ। यहाँ पे ये हार्ड डिस्क की जगह थी, तो वो हार्ड डिस्क हमने निकाली हुई है। और ये SSD का पोर्ट है यहाँ, तो दो स्क्रू हैं यहाँ पे। पहले ये ओपन करेंगे हम लोग। गिर गया है, वो बाद में उठा लेंगे हम लोग उसको। एक ये वाला स्क्रू है, और मिडिल में ये स्क्रू जैसा लगता है हमारा। अब जैसे हम लोग इसको ओपन करते हैं तो ये नहीं खुलता। यहाँ साइड में एक लॉक दिया हुआ है, तो इस लॉक को यहाँ से प्रेशर करेंगे हम लोग, और ये बाहर आ गया आपका। अब इसको हम बाहर निकाल सकते हैं इजीली। ठीक है, ये इसमें देखो आपका दो पोर्ट हैं। एक तो यहाँ तक का आपका, एक तो यहीं तक की SSD लग सकती है, एक इतनी लंबाई वाली भी लग सकती है, और एक यहाँ तक जो 2280 वाली साइज़ होती है वो भी लग सकती है इसमें। तो सबसे पहले इसको रिमूव करेंगे यहाँ से। बट अगर हम लंबी वाली SSD लगाते तो उसको ये स्टील वाला ढक्कन हमें हटाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे पहले से ही एक छोटा सा रिपिट टाइप में है, तो वो बीच में जाके अटकेगा हमारा। तो ये हमें बिल्कुल ही हटा के रखना पड़ेगा। और 2280 वाली साइज़ इतना बड़ा होता है हमारा। पहले वाला हमारा सिंगल कट था, लेकिन 10th जनरेशन तक आपका डबल कट यूज़ हो सकता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये वाली हम SSD यहाँ पे लगाएंगे। सीधा करके ही लगाना, डबल उल्टा करके नहीं लगाना, क्योंकि दो कट हैं। इसको प्रेशर करेंगे बस, और यहाँ पे एक स्क्रू कस देंगे। इसका मैग्नेट थोड़ा ख़राब हो गया है स्क्रू ड्राइवर का। ये सिंगल स्क्रू यहाँ पे कस देंगे। ये आपकी SSD लग चुकी है अभी। ठीक है, ये तो आपका SSD अपग्रेड कर रहा। आप आराम से 256, 512, 1 TB, 2 TB आराम से इजीली लगा सकते हो। यहाँ पे आपका रैम का स्लॉट होता है, दो रैम स्लॉट्स हैं, जिसमें से एक बिजी है, 4 GB लगा हुआ है। 4 GB आप लगा सकते हो, और वो भी जो लगेगा हमारा DDR4 का लगेगा। ठीक है, आपको जो भी चीज़ मैंने करी है अपग्रेडिंग का SSD का, वो आपको समझ में आ गया होगा, आशा करता हूँ। और किसी भी तरह की क्वेरी हो तो मैं अपना नंबर मेंशन कर दूँगा, आप पूछ सकते हो। थैंक यू।